चलिए शुरू करते हैं। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग। तो गाइस आज हम जाने वाले हैं अलीपुर। तो यार ना मेरे कंप्यूटर की एक केबल टूट चुकी है HDMI, तो हम ये भी लेंगे, कुछ और सामान है तो वो भी लेंगे। तो चलता मैं अपने भाई के साथ। तो बाइक पे हम जाएंगे, देखते हैं कि कितने की मिलेगी। तो गाइस ये देख सकते हो हम जा रहे हैं। तो आज एक नया रास्ता हम इख्तियार किया है, तो हम जाएंगे। तो इस रोड से हम जाएंगे, देख सकते हो सामने। तो चलते हैं। तो गाइस ये है भाई रोड, आप देख सकते हो कब्रिस्तान वाली रोड है। तो ये भी हमारे शहर को लगती है अलीपुर। देख सकते हो भाई, ये अंकल यहाँ पर पता नहीं क्या करने आ रहे हैं, पता नहीं। तो ये ज़मीन देख सकते हो गाइस, बहुत अच्छा माहौल है। ऐसे लगता है जैसे मरी में आ गए हैं गाइस। देखो दरख्त ही दरख्त हैं माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही सुंदर है। आसमान नीला है, नीचे ज़मीनों में कुछ उगा हुआ है पता। अरे इसके तो सारा की ख़राब है भाई, गुरता एक हो जाएगा भाई आज। देखो भाई ये हाल है, इसका मीटर बंद हो गया है, देख सकते हो। तो पता नहीं इसके मीटर को क्या हो गया है, समझ ही नहीं आ रही। तो वो रहे हमारे घर, आप देख सकते हैं। तो अभी साथ ही हैं हम बिल्कुल। तो यह भाई हमने कहा है कि अपने व्यूवर्स को आज हम कोई अच्छा रास्ता दिखाएंगे। तो ये देखिए भाई, रास्ते को एंजॉय कीजिए बस गाइस। देखिए ट्रैक्टर वाला भी जा रहा है, और ये भी देखिए। तो ये देखिए भाई गाइस, तो ये ट्रक आ चुके हैं। ये देखिए माहौल देखिए, हरियाली देखिए। ट्रैक्टर वाला भी जा रहा है अंकल। तो बताएं, ट्रैक्टर वाले अंकल को भगाने का शौक लग गया आज। देखिए भाई ये क्या माहौल है भाई, ये जानवर। तो गाइस ये सीन देख सकते हो। तो ये बोर बहुत ही पुराना है, हमारे मामू यहाँ पे आया करते थे, देख सकते हो। ये बहुत पुराना है। तो ये देखिए बगौर, इधर से भी दिखाता हूँ आपको। पत्ते भी आ चुके हैं, देख सकते हो गाइस। एंड ये देखिए माहौल देखिए, और ये बोर चला हुआ है। और ये मस्जिद है छोटी सी, देख सकते हो। अगर किसी ने नमाज़ पढ़नी हो तो ये देखिए, ये भी बागात आ चुका है अनारों का, आमों का माशाल्लाह, बहुत ही खूब। खजूर का भी आगे एक पौधा है। तो देखिए भाई माहौल देखिए, अलग ही सीन है भाई। तो भाई देख सकते हो हम मेन रोड पे इस वक्त आ चुके हैं, देख सकते हो। देखिए भैया, अब हम इस साइड से अलीपुर जाएंगे। भाई देख सकते हो कार वाले भी अंकल आ रहे हैं, पता नहीं इनको क्या हो गया है। ये स्कूल आज का गवर्नमेंट का, हर जगह भाई स्कूल ही स्कूल है भाई। गाइस देख सकते हो माहौल ही अलग है। साइकिल वाले अंकल इधर से दिखाओ, देखिए सही। देखिए भाई माहौल देखिए, रोड भी अच्छी है एंड मज़ा भी आ रहा है। जिसने भी बनाई है अल्लाह उसकी दुआएं कबूल कराए। देखो भाई ये लिखा हुआ है सारा कुछ, ये 40 कुछ लिखा हुआ था, मैंने आपको दिखा नहीं पाया। ये पानी वाली चीज़ें लगी हुई हैं, तो ये भी है, देख सकते हैं। मस्जिद है भाई, ये नाला है भाई। ट्रैक्टर वाले इनका रास्ता दे दो। देखो भाई रेसिंग लगाने पे आ गया ट्रैक्टर वाला, अरे अंकल को क्या हो गया। और ये देख सकते हो भाई, हम जा रहे हैं। अरे बहुत ही लंबा रास्ता हो गया भाई, क्योंकि रास्ता हमने आपको थोड़ा बहुत दिखाना था गाइस। रास्ते से आते हैं जी, क्यों। तो गाइस देख सकते हो हम जा रहे हैं, यहाँ पे कार खड़ी हुई, पता नहीं किसकी, मुझे नहीं मालूम। तो देख सकते हो हम सामने जा रहे हैं, सीधा ही जाएंगे गाइस। अभी तक तो सीधा ही जाना है भाई, कहीं नहीं जाना भाई। देख सकते हो पंप, ये पंप नहीं है असल में, नहीं ये एजेंसियाँ लगी हुई हैं यहाँ पे। पंप 2-4 हैं बस अलीपुर, इससे ज़्यादा नहीं है। तो छोटा सा शहर है। तो मस्जिद भी है इधर पास में, जा रहे हैं भाई इसको लेने। ये देख सकते हो टूट चुके, मैंने आपको उस वक्त भी बताया था गाइस। अरे रास्ता दे रहे भाई ट्रैक्टर वाले, क्या कर रहे हैं भाई। तो गाइस जा रहे हैं अभी
हम भावल नाले पे आ चुके हैं, देख सकते हो। तो यह काज़मी स्कूल है, देखो भाई, यह सब्ज़ी वाला, पानी वाला, सारा कुछ यहीं पे है भाई। मज़ा ही कुछ चला के गाइस। तो भाई इस एयरपोर्ट चौक में आ चुके हैं, देख सकते हो गाइस। अब देखना है कि जाना किस साइड है। यार आगे चले जाओ सीधा, इधर से नहीं यार, इधर से चले जाते हैं ना। हाँ मोबाइल यार, बाइक का मोबाइल भी नहीं है। तो गाइस मोबाइल भी लेना है और ये भी लेनी है। मैं आपको बताना भूल गया था बिल्कुल। HDMI भी लेनी है, मोबाइल का मोबाइल भी लेना है। ओ नहीं, वो कंप्यूटर का नहीं यार, बाइक का मोबाइल। गाइस मैं भूल रहा हूँ, पता नहीं क्या हो गया है आज। इस साइड चले जाओ भाई। तो यार हमें यहाँ से तो बिल्कुल भी नहीं मिला मोबाइल, तो अब हम किसी और शॉप पे जा रहे हैं। तो पीछे यार मुर्जा, पीछे पीछे। तो उनका भाई कह रहा था कि पीछे होगा। ये कौन सा है? अच्छा है। वो दें, पैसे दें जी। असद पीछे पंप के साथ चले जाएंगे। चलो भाई जा रहे हैं भाई, हम अपनी मंजिल की जानिब अपने PC का सामान लेने वापस हम इस साइड मुड़ जाएंगे। सामने खाने मुर्द भी लगा हुआ है, तो देख सकते हो भाई जा रहे हैं। तो जा रहे हैं भाई हम असद कंप्यूटर वाले के पास लेने। वो गुज्जर शौक से शिफ्ट हो गया, अलग हो गया है, चेंज हो गया है भाई। जी इस साइड से है, इस साइड से यार आगे चिप्स वाला जहाँ पे ठहरा हुआ है। हाँ इससे जी, हाँ से कार आ रही है। हाँ यहीं से है। चलो तो गाइस यहीं इमाम का आज किया, देख सकते हो सफाई हो रही है। तो जा रहे हैं भाई, ये अस्पताल है, ये भी दिखाई थी आपको। आगे है भाई, आगे आगे आगे, चलो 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 चलो। तो गाइस हमने केबल यहाँ से ले लिया, देख सकते हो। तो अभी हम जा रहे हैं। ये देखिए भाई अब्दुल्ला शॉप सेंटर। तो केबल पता नहीं अभी हम कहाँ पे जाने वाले हैं, मेरे भाई को ही पता है। भाई कहाँ पे जाने वाले हैं बता दो। अब घर जाने वाले हैं। चीनी पत्ती नहीं लेनी क्या, आलू? हाँ यार वो अताउला से ले लेंगे, ठीक है। अताउला भाई अच्छे भाई हैं, हम उनसे लेंगे क्योंकि वो अच्छे इंसान हैं। चलो भाई उनके पास चलते हैं अब। तो गाइस देख सकते हो हम इस वक्त वापस जा रहे हैं। तो अताउला की दुकान पे चलेंगे, वहाँ से हम सामान लेंगे। तो बाकी जो अम्मी ने कहा वो लेंगे, तो उसके बाद फिर हम चले जाएंगे। ओके चलो भाई भगाओ अब। भाई गद्दी वाला जा रहा है, ये देखो भाई यहाँ पे भी वापस जा रहे हैं ना गाइस। तो अरे शोर यार बहुत था गाइस, बहुत ज़्यादा शोर था। तो गाइस हम अंकल के पास रुके हैं क्योंकि हमने लेने हैं आम। तो आम की शक्ल तो आपको पता ही लग रहा होगा कि कितनी अच्छे लग रहे हैं। येलो येलो आम है, जूस वाले आम हैं। तो अंकल करेंगे 200 रुपये किलो हैं भाई। तो हमने अंकल को बहुत कहा कि रियायत कीजिए, लेकिन नहीं कर रहे भाई रियायत, तो इसलिए हमें लेने पड़ गए आम ये।
तो गाइस अभी हम वापस जा रहे हैं। तो उस वक्त पता नहीं क्या हो गया था भाई, मेरी रिकॉर्डिंग स्टॉप हो गई थी। इस मेरे भाई की गलती की वजह से शापर लगा, रिकॉर्डिंग स्टॉप हो गई। दोबारा जा रहे हैं वापस, देख सकते हो। तो गाइस अभी हमने नया रास्ता इख्तियार किया है, जो उस दिन हम आए थे। अभी भी हम उस रास्ते पे दोबारा वापस जा रहे हैं। आए ना आए रास्ते से जा रहे, तो ना आने रास्ते से भाई, देख सकते हो। तो अब आपसे गाड़ी जाके मिलूँगा गाइस, व्लॉग लंबा हो जाएगा। इतना लंबा मैं करना नहीं चाहता भाई, वरना आप ही नहीं देखोगे। ओके भाई, ये मियान वाला। तो गाइस फाइनली हम घर में पहुंच चुके हैं। तो अगर आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो यार सब्सक्राइब कर देना, चैनल को लाइक कर देना है, एंड बताना ज़रूर है कि आगे आपको कौन सा व्लॉग चाहिए। ओके, तो अभी के लिए इतना ही। तो अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, थैंक यू सो मच।